हाय एवरीवन, दिस इज़ मी प्रियंका। कैसे हैं आप सब लोग। आज मैंने इसलिए वीडियो कॉल किया आप लोगों को क्योंकि मेरा बर्थडे है और मेरे को किसी ने विश नहीं किया आप लोगों में से। एनीवेज मैं बस ऐसे ही कनेक्ट करना चाह रही थी क्योंकि आजकल वीडियोस नहीं डाल रही। पीछे से मेरा भाई खांस रहा है। डोंट वरी, कोरोना नहीं है, बस सीजनल ज़ुकाम वगैरह चल रहा है। तो एक्चुअली वीडियो आजकल मैं डाल नहीं पा रही क्योंकि गले की हालत आप सुन ही सकते हैं, बैंड बजी पड़ी है। आजकल कुछ मौसम भी ऐसा है और पोल्यूशन तो खैर है ही अपने चरम सीमा पे दिल्ली एनसीआर में। तो पोल्यूशन प्लस ड्राई एयर और फिर वायरसेस, तो फिर उनके लिए तो मज़े हैं। तो इस वजह से जो है मतलब प्रैक्टिस भी करने लगती हूँ ना, तो एकदम से चोक हो जाता है गला, चुभन सी होती है, तो अच्छे से प्रैक्टिस भी नहीं हो पा रही है आजकल। बट होपफुली एक आध हफ्ते में ठीक हो जाएगा, तो आई विल बी बैक विद अनदर सॉन्ग। टिल देन थैंक यू सो मच फॉर ऑल द सपोर्ट एंड लव दैट यू गिव मी एवरी टाइम ऑन एवरी वीडियो। और हाँ, कुछ लोगों को अभी तक शौक लग रहे हैं कि मेरी शादी हो गई है। तो हाँ, मेरी शादी हो गई है, 2 साल पहले हो गई थी और सबकी हो जाएगी एक ना एक दिन। बट थैंक यू, आप लोग हमेशा मेरे को विश करते रहते हैं किसी ना किसी वे में, मेरी वीडियो शेयर करते हैं। थैंक यू सो मच एंड वंस अगेन हैप्पी बर्थडे टू मी। मैं अपने आप को बर्थडे विश नहीं कर सकती। चलो, सी यू गाइस, बाय, टेक केयर।